थर्मल कैमरा या इंफ्रारेड कैमरा एक ऐसा यंत्र है जिससे अंधेरे में भी किसी ऑर्गेनिज्म को देखा जा सकता है और जिसका इस्तेमाल हमारे इंडियन सोल्जर्स भी करते हैं। लेकिन इस धरती पे एक प्राणी ऐसा भी है जिसको कि इंफ्रारेड कैमरा से भी देखा नहीं जा सकता है और जिसका नाम है बियर। बियर के स्किन के नीचे एक एक्स्ट्रा ब्लेबर का लेयर होता है जो कि हीट लॉस होने ही नहीं देते हैं, और जब हीट लॉस होगा नहीं तो थर्मल कैमरा उसको डिटेक्ट कैसे कर पाएंगे। तो था ना इंटरेस्टिंग? अगर आप इस इंटरेस्टिंग फैक्ट को जानते थे तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।